हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सबको आज दिवाली की बहुत बहुत मुबारक हो। आज मैं आपको सुजोग थेरेपी में कोल्ड और कफ का ट्रीटमेंट बताऊंगी। बहुत बेस्ट पॉइंट्स हैं ये, इसके मैजिकल रिजल्ट्स हैं। मैं आपको जो बताने जा रही हूँ आप खुद देखेंगे, यू विल बी अमेज्ड विद द रिजल्ट्स ऑफ सुजोग थेरेपी। हमने क्या करना है, ये हमारा लेफ्ट हैंड है। लेफ्ट हैंड में रेड कलर से आप ले लीजिए, रेड कलर का स्केच पेन ले लीजिए। ये हमारे थंब में, ये देखिए जो हमारा नोज का पोर्शन यहाँ पे आता है, कैसे हमने इसको देखना है, सेंटर लेना है नेल से, बिल्कुल सेंटर से जो सेंटर पॉइंट आता है वहां पे आप एक सर्कल बना दीजिए ऐसे कंप्लीट। इससे फिर थोड़ा नीचे, जैसे मैंने आपको ये दिखा रही हूँ, ये सेकंड सर्कल आपने बनाना है। ये जो है ये हमारे गले का पोर्शन है, ये जो है हमारा ये गले का पोर्शन है ये, और ये चेस्ट एरिया है हमारा। ये दो सर्कल्स आपने यहाँ बनाने हैं। इनको अच्छे तरीके से आप पूरा प्रॉपर कलर कर सकते हैं। अगर कलर थेरेपी लेनी है आपने तो कलर कर सकते हैं। और सुजोग थेरेपी का अगर सुजोग में करना है तो आपने ये सर्कल्स लगा के इन पॉइंट्स को प्रेस करना है, इन पे प्रेशर देना है आपने। ये जिम्मी है, ये हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होगा, तो आप कोई पेन की बैक साइड को यूज कर सकते हैं जो आपको चुभे नहीं बट प्रेशर दे। तो इसके ऊपर आपने ऐसे प्रेशर देना है कंप्लीट। ये 4 पॉइंट्स के ऊपर 5 मिनट्स तक प्रेशर दे दीजिए आप। ऐसे प्रेशर इतना हो जो नॉर्मल हो और आपको इजीली टॉलरेट हो जाए। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा ही प्रेशर दे दें जिससे कि कोई आपको प्रॉब्लम हो जाए, पेन आनी स्टार्ट हो जाए। ये हमारे नोज के पॉइंट के ऊपर भी 5 मिनट्स तक इसको आपने प्रेस करना है, प्रेशर देना है इसके ऊपर। और ये हमारा जो ये एरिया है, ये देखिए यहाँ मैंने सर्कल लगाया है, इससे बिल्कुल डाउन थोड़ा सा नीचे सेंटर में, यहाँ इस एरिया को भी आपने प्रेस करना है। 2 मिनट्स तक इसको प्रेस करिएगा। अगर किसी को सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है, इसी के कारण कोई थ्रोट इन्फेक्शन है, किसी को सांस लेने में प्रॉब्लम आ रही है कोल्ड कफ के कारण, तो ये पॉइंट पे प्रेस करना है आपने, प्रेशर देना है। और अगर थ्रोट इन्फेक्शन है, गला खराब है आपका, तो ये यहाँ पे जो मैंने लाइन बनाई हुई है इसके ऊपर प्रेशर देना है आपने। ये देखिए, आप इस पे सीड भी लगा सकते हैं क्योंकि मैग्नेट्स अवेलेबल नहीं होंगे हर किसी के घर में, तो आप सीड होते हैं, मेथी दाना होता है, आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। एक ये नोज के पॉइंट के ऊपर, एक यहाँ पे, और एक एक मैग्नेट यहाँ पे, सॉरी मेथी दाना जो है वो एक एक या दो दो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। यहाँ पे सिंगल सिंगल लगाइएगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, यहाँ आप दो दो लगा सकते हैं पेपर टेप के ऊपर चिपका के। जैसे मैं बताती हूँ आपको, जैसे ये पेपर टेप है, इसके ऊपर आपने लगा के चिपकाना है मैग्नेट को या मेथी दाना को। और मेथी दाना को बाद में फेंक देते हैं कुछ आवर्स तक लगाने के बाद। ये देखिए आप, मैं आपको मैग्नेट का बता रही हूँ। ये हमारा पॉइंट है, इसके ऊपर हमने मैग्नेट लगा दिया। अगर किसी को स्नीजिंग है, रनिंग नोज है, कोल्ड की प्रॉब्लम है तो। और ये सेकंड पॉइंट है, इस पे एक एक हमने, ये देखिए ऐसे मैग्नेट लगा दिया है। ये देख लीजिए, ऐसे मैग्नेट लगाने हैं और कुछ आवर्स तक लगाना है इनको। एटलीस्ट 4 to 5 आवर्स के लिए आप सीड लगा दीजिए। मेथी दाना जो होता है वो हर किसी के घर में अवेलेबल होता है, तो उसको आपको 4 से 5 घंटे के लिए इसके ऊपर पेपर टेप से लगा देना है।
और प्रेस कर देना है। मैग्नेट को प्रेस नहीं करते, प्रेशर नहीं देते, क्योंकि उसका ऑटोमेटिकली अपना प्रेशर होता है। तो इसलिए आपको अगर मैग्नेट लगाते हैं तो प्रेशर नहीं देना है, और अगर मेथी दाना आप लगाते हैं तो उसको आपने एक बारी प्रेस कर देना है दोनों पॉइंट्स के ऊपर। 4 to 5 आवर्स तक इनको लगे रहने देना है, उसके बाद रिमूव कर देना है आपने। फिर नेक्स्ट डे आपने रिपीट करना है। और अगर कलर थेरेपी लेनी है सुजोक में, आपने मैग्नेट्स या सीड्स का यूज़ नहीं करना, तो आप कलर थेरेपी ले सकते हो, जैसे मैंने ये आपको बताया है। और किसी पॉइंटेड चीज़ से, जैसे ये तो जिम्मी है, इन पे प्रेशर देना है 5 मिनट्स तक, ये चारों पॉइंट्स के ऊपर आपने प्रेशर देना है। और अगर किसी को कोई थ्रोट इन्फेक्शन है तो ये भी सेंटर से ज़रूर प्रेस करिएगा आप, ये सेंटर से आप ज़रूर प्रेस करिएगा। ये देखिए आप, ये इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। थैंक यू। अब मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा।